is Gujarat Virtual Food Festival. हम चाय से ही जाने जाते हैं और हम यहाँ पे 17 प्रकार की अलग अलग ठंडी गर्म अलग अलग चाय बनाते हैं। खिचड़ी इज एन अनसर्टिफाइड नेशनल डिश ऑफ इंडिया और प्रोबेबली द वर्ल्ड। हमारा ब्लड में खमण है, जनरेशन से हमें लेगेसी मेंटेन करता है, जो कई इनोवेटिव करता है। सबसे पहले शुरुआत तो गुजराती थाली तो स्वीट से ही होती है। सो इट्स एन कंप्लीट एंटरटेनमेंट कॉम्बिनेशन ऑफ 5-star होटल एंड स्ट्रीट फूड। મળાવો તમારા પરિવારને અમારા પરિવાર સાથે. વિદ્યા ફૂડ્સ લાવ્યું છે એજ આપણા દેશનો સ્વાદ તમારી રસોઈમાં, એજ આપની પસંદના મસાલા અને સ્વાદથી ભરપૂર ચટણીઓ જે આપની રસોઈમાં ચાર ચાંદ લગાવી દે. ઘણી બધી વેરાયટીઝ અને ઘણી બધી ફ્લેવર્સ. વિદ્યા ફૂડ્સ આપનો નવો મિત્ર રસોઈમાં હવે આપના નજીકના ગ્રોસરી સ્ટોર્સમાં ઉપલબ્ધ. Namaskar. I would like to start by wishing the vibrant Gujarati community here in Canada on the occasion of the Gujarat Day. Gujarat Divasna Nimite Tamne Badhane Hardik Subheksha. 5 years ago, the city of Brampton recognized the invaluable contribution of the Gujarati community and proclaimed May 1st as the Gujarat Day. It is indeed a proud moment for all of us that our tricolour will fly high yet again at the City Hall on this occasion. I am grateful to Mayor His Worship Patrick Brown and the City of Brampton for all the support they have been offering. Thank you, friends of Gujarat, for your continued efforts to promote the rich cultural heritage of Gujarat here in Canada. It is extremely heartwarming that not only are you continuing to preserve and promote the beautiful diversity of India, but are also actively contributing to Canada and its development. You are global citizens, but your bonds with India will always remain special. Congratulations once again and my best wishes on Gujarat Day. Hello, Brampton. It is my pleasure to proclaim May 1st as Gujarat Day in the city of Brampton. It was on this day in 1960 that Gujarat was founded as a state. Although we know this area dates back to ancient history, let's celebrate the glory, greatness, and grace of the people of Gujarat. Canada is home to over 300,000 Gujaratis. I am so honored that we have this large and growing Gujarati diaspora in Brampton. Now, due to COVID-19, we can't gather together like we normally do at City Hall to celebrate Gujarat Day, to celebrate amongst all our fellow Gujus about why Brampton is a great place to celebrate the Gujarati heritage. But I wanted to use this opportunity to virtually pay my appreciation to the Gujarati community here in Brampton and to everyone involved in hosting this virtual event, Akhil, Pathik, Don, everyone involved in the organization. Thank you so much for creating this virtual platform to celebrate Gujarat Day. Hello everyone! કેમ છો તમે બધા? હું છું એન્કર જેમિન, કેનેડાનો એકમાત્ર ગુજરાતી એન્કર. આઈ હોપ એવરીવન ઇઝ કીપિંગ સેફ એન્ડ વેલ. ફ્રેન્ડ્સ ઓફ ગુજરાત કેનેડા, આપનું સ્વાગત કરે છે ગુજરાતી ફૂડ ફેસ્ટિવલમાં. વિદેશમાં દેશી ફૂડનો તડકો એટલે આપણા ફ્રેન્ડ્સ ઓફ ગુજરાત કેનેડાનો ગુજરાતી ફૂડ ફેસ્ટિવલ. મિત્રો, કોવિડની પેન્ડેમિક સિચ્યુએશનમાં તમારા માટે ગુજરાતને અને ગુજરાતી ફૂડને અહીંયા લાવવું એ શક્ય નહોતું. પણ એ બધી વાતોમાં અમે ક્યાં માનીએ. હવે અમે તમને લઈ જવાના છીએ ગુજરાતની અમેઝિંગ ટૂર પર. પણ કઈ રીતે? પ્રશ્ન થયો, શું કઈ રીતે? તો હું તમને કહી દઉં કે આપણે જવાના છીએ ગુજરાતની વર્ચ્યુઅલ ફૂડ ટૂર પર, કે જ્યાં હશે રંગબેરંગી મસાલેદાર ચટાકેદાર સ્વાદિષ્ટ ખબર નહીં કેટલા પ્રકારની વાનગીઓ. બટ ફોર દેટ, let me connect to very beautiful, talented અને લાલ મરચા જેવી તીખી મજેદાર રોમા મંગલાની સાથે. let me connect to her. hi રોમા, how are you?
I am so good, and what about you? And I'm super proud to be a Gujarati. Today, I can't wait to show you guys this beautiful virtual Gujarati food festival. We are so much excited to know exactly our Gujarati dishes vishe ane aajni jarne vishe. Muskuraiye, aap Gujarat mein hai. Yahan subah ho ya shaam, nashta rahe aapke liye hamesha taiyar. So let's get excited and visit Tea Post. Hi, welcome to Tea Post. Thank you so much. Yeah, have a seat. Thank you. So firstly, Darshan Bhai, thank you so much for being an amazing part of this virtual Gujarati food festival. Let me tell all of you and let me tell you that our friends of Gujarat Canada has arranged this amazing virtual Gujarat food festival. So, aajay breakfast mein shu khavdavi reha chho tame? Tame Gujarat ni jwaat karo chho to amare tiya fafda bahu j famous chhe. Ane aajay hu gathiya ane fafda tamne breakfast mein khas karine khavdavi chhe. જે અમારી જગ્યાની ફેવરિટ આઇટમ છે લોકોને પણ બહુ પસંદ છે અને હું તમને પણ એ જ ખવડાવીશ આજે આઈ એમ સો એક્સાઇટેડ એન્ડ સો આર ધ વ્યુઅર્સ રાઈટ સો લેટ્સ હેવ ધ બ્રેકફાસ્ટ હિયર મારા તો મોમાં પાણી આવી ગયું છે આઈ એમ શ્યોર વ્યુઅર્સ ના મોમાં પણ પાણી આવી ગયું છે આ બહુ ટેસ્ટી દેખાય છે ફાફડા એટલે ગુજરાતી તો ખાસ વાનગી છે ગુજરાતી ફાફડા વગર જ અધૂરો છે એમ કહી શકાય આમ જોઉં તો ધેટ્સ ટ્રુ સો નાઉ લેટ્સ હોપ ઓન ટુ ધ બ્રેકફાસ્ટ It's beautifully served and we have a lot of chutneys in here. Fafda ne khava mate alag alag jagyae alag alag vastuo khavati hoy chhe. Khas karine Ahmedabad ma fafda sathe kadhi khavay chhe. Saurashtra ma fafda sathe papaya khavay chhe. Koi jagyae fafda sathe gajar nu kachumbar khavay chhe. Alag alag jagyae alag alag vyanjano set karela chhe. Dhoraji jao to fafda sathe dahi khavay chhe. એમ અલગ અલગ જગ્યાએ ગાંઠિયા સાથે અલગ અલગ વસ્તુઓના કોમ્બિનેશન્સ હોય છે મરચા કોમન છે બધી જગ્યાએ ધેટ્સ નાઇસ This is amazing, amazing man. मैंने खाए हैं गाठिये बट ऐसे गाठिये मैंने कभी नहीं खाए कोई काफे में गाठिया मळतो हो कदाच गुजरात में पहलो प्रसंग छे दैट्स ट्रू गाठिया हमेशा लोग लारी में खाधा छे रोड साइड खाधा छे एक कैफे में आ एम्बियंस में गाठिया खावाता हो कदाच हमारा टी पोस्ट ही पहलो प्रसंग बनतो छे So Gujaratis are always expert to mix and match things and this is the proof how we mix and match. અમે ગાંઠિયાને ગ્લોબલ કરવું છે એટલા માટે અમે ગાંઠિયાને કેફે બનાવી ખા છે. I'm sure એ ગ્લોબલ થવાનું જ છે. થઈ ગયું છે એક્ચ્યુઅલી. Almost yeah. Yes. So firstly I would wish to know why Gujarati food? Cafe ઇતના બડિયા એમ્બિયન્સ તો આપને Gujarati food ક્યો સિલેક્ટ? જનરલી કેફે માં લોકો Gujarati food પ્રિફર કરતા જ નથી રાખવા માટેનું. પણ અમે એક એવા અમે પહેલેથી એઝ બીઈંગ અ ગુજરાતી મને Gujarati food નો શોખ તો હોય જ નેચરલી. પણ ગુજરાતી ફૂડ હવે ગુજરાતી નથી રહ્યું હવે આ ફૂડ ગ્લોબલ બન્યું છે લોકોને ભાવે છે બહુ લોકો ખાય છે બહુ લોકો અમને ગાંઠિયા ફાફડા ઢોકળા હાંડવાથી ઓળખે છે એટલે અમને એક એવો ઇનિશિયલી જ્યારે ગાંઠિયા રાખ્યા ત્યારે લોકોએ એવું કીધું કે આ એક વિયર્ડ વિચાર છે કે કોઈની કેફેમાં ગાંઠિયા ન હોય પણ આજે એવી પરિસ્થિતિ છે કે અમારા આ બધા કેફે ગાંઠિયાથી ઓળખાય છે પીપલ કમ હિયર ફોર ગાંઠિયા આ ગુજરાતી ફૂડ હોવાના કારણે અમારે ત્યાં કોઈ કેફેમાં એક સિંગલ એજની જનરેશન જતી હોય છે જનરલી લોકો એક એક એજ ગ્રુપ હોય છે જે કેફેમાં જતું હોય છે અમારે ત્યાં ચાર જનરેશન ભેગી આવે છે અમારે ત્યાં સિનિયર સિટીઝન પણ એટલા આવે છે અમારે ત્યાં સિનિયર સિટીઝન સાથે એના ચાર પેઢી ભેગી આવે છે અને ભેગા બેસીને અમારું ગુજરાતી ફૂડ એન્જોય કરે છે વેસે ભી અમને 3 ડિયર્સ મે સુનાઈ હે ખાખરા હાંડવા ફાફડા ઇસી નામ સે ગુજરાતીસ જાને જાતે ઓર આપને ઇતની ઝ્યાદા તારીફ કી હે તો આઈ કાન્ટ વેટ ટુ હોપ ઓન ટુ ધ ફાફડા ઇટ્સ સો સોફ્ટ I would like to know કઈ રીતે શરૂઆત થઈ છે ટી પોસ્ટ ની ટી પોસ્ટ હમને શરૂ કિયા 2013 મે ફર્સ્ટ મે 2013 વોઝ ધ ફર્સ્ટ ડે ફોર ટી પોસ્ટ હમને ઉસે પહેલે એક મહિને સે હમ રિસર્ચ કર રહે થે ઓર ચાય એક એસી પ્રોડક્ટ હે હમને બેઝિકલી શરૂઆત કી ચાય સે તો ચાય એક એસી પ્રોડક્ટ હે જો માર્કેટ મે હર ઓકેઝન મે ચાય કી રિક્વાયરમેન્ટ હે ઓર મે કહા જહાં ભી સર્વે કર રહા થા છોટે છોટે ગાંવ મે ભી तो कोई भी गांव चाय पिए बिना नहीं चलता है इंडिया ना फर्स्ट जो पानी के बाद में जो सबसे बड़ा कंज्यूमिंग लिकर है तो देट इज़ टी ओनली तो हमने चाय में ही काम शुरू किया और पहला आउटलेट हमने 2013 में शुरू किया विथ द विजन ऑफ 100 और 1000 आउटलेट्स इन फ्यूचर दैट्स अ ह्यूज विजन एंड ट्रस्ट मी आई लव्ड हाउ इट टेस्ट्स
सो मैं नॉन गुजराती हूँ, बट जब ये चीजें देखती हूँ तो मुझे ऐसा फीलिंग नहीं आता कि मैं नॉन गुजराती हूँ। नहीं कि ये ग्लोबल फूडी बन गई है, सबको एग्जैक्टली पीपल लव दिस सो मच। और उसमें ऐसा कुछ नहीं है, उतना ही मीठापन है, उतना ही तीखापन है, इट्स सो परफेक्टली ब्लेंडेड। सो आपने कहा काफी जगहों पे दही के साथ सर्व किया जाता है, कितनी जगह पे कड़ी के साथ सर्व किया जाता है, ये कॉम्बिनेशन क्या है? ये बहुत ही अमेजिंग है। सो आप कुछ बताना चाहेंगे इस कॉम्बिनेशन के बारे में? इसमें है मिर्ची है, दूसरा गाठिया के साथ हम चटनी बनाते हैं जो पुदीना की बनती है, पुदीना है मिर्ची को मिक्स कर दे, और साथ में कैरेट का कचुम्बर है। Okay. ये कॉम्बिनेशन, यही कॉम्बिनेशन है हमारे जितने भी काफे हैं वहाँ पे, हम इसी तरह से इसको करते हैं। हमने इस रेसिपी को फ्रीज किया हुआ है एंड दिस वे इन एवरी काफे दिस काइंड ऑफ सर्विस इज अवेलेबल। ओके, दैट्स सो स्वीट, दैट्स सो अमेजिंग एंड इट टेस्ट्स अमेजिंग एंड पीपल लव दिस पर्टिकुलर कॉम्बिनेशन। एक्चुअली पुदीना उतना ही मीठापन, उतना ही तीखापन, बहुत ही अमेजिंग है। मतलब नाश्ते के लिए दिस इज अ परफेक्ट डिश एनीबॉडी कैन एवर हैव। वी डू गाठियोत्सव ओवर हियर, हम यहाँ पे ये गाठिया बोलते हैं, गाठिया का उत्सव बनाते हैं हम यहाँ पे, और कोई कोई बार महीने में, दो महीने में एक बार गाठियोत्सव करते हैं। दैट टाइम पीपल कम हियर इन अ रश एंड वो एक साथ में सब लोग बैठ के गाठिया खाते हैं यहाँ। दैट्स अमेजिंग, दैट्स सो थॉटफुल। अब ये छोटी छोटी चीज़ें इतनी मैटर करती है कि बस आप पूछे ही मत। और ये एक ऐसी डिश है जो पूरी फैमिली को रीयूनाइट करती है, सो दैट्स द वन थिंग आई लव्ड अबाउट इट। सो घर पे कितना भी ट्राई कर ले इतना अमेजिंग टेस्ट तो नहीं आता है, तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगी आप व्यूअर्स को थोड़ा बहुत रेसिपी सीक्रेट अगर शेयर करना चाहें तो। ये गाठिया और फाफड़ा की जो रेसिपी है वो जो हमने फ्रीज किया हुआ है और हमने हमारे शेफ एक्सपर्ट जो है उसी पास हमने ये सब बनवाया है। चटनी में नथिंग एल्स, आप घर पे जैसे बनाते हो ऐसे ही बनाया हमने। इसमें पुदीना लिया है, मिर्ची लिया है, शुगर लिया है और सब बना, वो सब मिला के बनाया है, और बाकी तो कैरेट का कचुम्बर है उसमें भी शुगर डाला हुआ है, और ये सब एक साथ में एक शेफ के पास फ्रीज करवाया और सब आउटलेट में सेम टेस्ट एंड सेम एवरीथिंग इज अवेलेबल हो गया। दैट्स नाइस। शुगर इज आल्सो नोन एज द हार्ट ऑफ गुजराती फूड, सो यू हैव नॉट फॉरगॉटन टू मिक्स द शुगर सो वेल कि जो लोग स्पाइसी खाते उनको भी मजा आ जाए और जिनको गुजराती का टच चाहिए उन्हें भी मजा आ जाए। दोनों पंच मिलेगा आपको, शुगर का भी पंच मिलेगा और स्पाइसी पंच भी मिलेगा। दैट्स अमेजिंग। सो व्हाई टी पोस्ट? नाम आप कॉफी पोस्ट भी रख सकते थे, कुछ और भी रख सकते थे, सो व्हाट इज द रीजन बिहाइंड दिस नेम टी पोस्ट? चाय मेरा शौक था पहले से, सिंस कॉलेज आई वॉज हैविंग टी, और हम हर मेट्रो में दिन में 10-10 बार पर चाय की थड़ी पे ही बैठते थे, तो चाय पे थड़ी पे बैठते हमें सोचा कि चाय का ही धंधा करना है हमें आगे जाके। तो टी पोस्ट, आप लोग ने सुना होगा कि पोस्ट मीन्स मुकाम, फाइनल डेस्टिनेशन। हम जो पोस्ट कार्ड में एक ज़माने में लिखते थे कि पोस्ट मुकाम पोस्ट, तो पोस्ट इज़ अ फाइनल डेस्टिनेशन, तो चाय का दिस इज़ द फाइनल डेस्टिनेशन, ये समझ के हमने ये किया है कि इट इज़ अ टी पोस्ट। Nobody knew कि एक नाम के पीछे इतनी अच्छी स्टोरी छुपी हो सकती है। I'm so glad that the viewers now know the story behind Tea Post. So हमने बहुत सारी वैरायटीज के बारे में सुना है जो Tea Post ऑफर करता है। फाफड़ा और गाठिया तो खा लिया, आप बताना चाहेंगे और क्या क्या ऑफर करते हैं Tea Post? हमारे यहाँ सब तरह का टेस्ट अवेलेबल है, इसमें सैंडविचेस भी है, और गुजराती फूड में आप देखो तो थेपला भी अवेलेबल है, हांडवो भी अवेलेबल है, मुठिया है, ढोकला है, ये सब चीज़ हमारे यहाँ अवेलेबल है। दैट एवरीथिंग वी मेक फ्रेश ओवर हियर एंड देन सर्व इट। दैट्स अमेजिंग। सो आपने बोला ही है यू गाइज मेक इट फ्रेश, सो आई वुड रियली लव टू नो कि इतना जो सॉफ्ट है, इसमें जो सॉफ्टनेस है, ये सब कैसे आई, हम देख सकते हैं इसका प्रोसेस? डेफिनेटली यू कैन सी, हमारा किचन इधर ही है और ओपन किचन है हमारा, एनी कस्टमर कैन सी, हमारा किचन ही ऐसा है कि कस्टमर को देखने के लिए है। दैट्स सो एनीबॉडी कैन सी दैट। वैसे भी आजकल हाइजीन बहुत ज्यादा मैटर करता है, सो लेट्स सी हाउ इट इज मेड। लेट्स गो। यस प्लीज। Please come. Thank you. Aye. So Maharaj ji, kem chho? Majama? Majama. Bahu saru dekhaye chhe. Isme jo besan hai, ji. Besan aur jo mix kiya hua jo ye aata hai, usko ye premix hai already. Okay. Every koi bhi outlet mein aap jaoge hamare, so aise hi ye premix kiya hua hai. Fir baad mein in logo ka kasab shuru hota hai. Okay. ये जो आर्ट है ना, जो बनाने का आर्ट है, वो कोई मशीन कट आर्ट नहीं होता, दिस इज प्योरली हैंडमेड। तो इसमें हम कोई मशीन इस्तेमाल कर ही नहीं सकते, क्योंकि यदि जो स्वाद है उसका मशीन बहुत सारे है लेकिन जो टेस्ट नहीं मिलता है। Exactly. तो इसको बनाने का एक ही है कि इसका जो महाराज का आर्ट होता है वही आर्ट काम में आता है और वो आर्ट से ही बनता है। क्या बात है। उसमें जो इन्ग्रेडियंट्स है वो प्रीफिक्स है, उसमें मेन चीज़ है अपना जो हमने प्रोसेस सेट किया हुआ है यहाँ पे, जी, जी। उसमें जो ऑयल यूज़ होता है तो वो प्योर सिंग तेल यूज़ होता है, ग्राउंड नट ऑयल।
एंड उसके बाद में बेसन भी हाई क्वालिटी ऑफ बेसन यूज़ करते हैं, उसमें असाफोटिडा मीन्स हींग डालते हैं, तो जो फ्लेवर आता है आपको वो हींग का है और जो दूसरा फ्लेवर है वो सिंग तेल का फ्लेवर होता है जिससे गुजराती मानस अट्रैक्ट होते हैं। ओके, दिस लुक्स सो अमेजिंग, ऐसा लग रहा है मशीन से एकदम प्रिसाइज कट आया है। हूँ बना भी कुछ हो एक बार मैंने आवड़ तो ना थी पर हूँ ट्राई करी। यू कैन ट्राई, ऑफ कोर्स, थैंक यू। आई एम श्योर बनेगा नहीं लेकिन यू कैन ट्राई। यस यस, बनेगा तो नहीं। ये फाफड़ा है, क्या बात, यही बेसन है, यही सब कुछ है, ये फाफड़ा है। क्या बात है, इतने प्रिसिजन के साथ, क्या बात है, बना सकते। जी जी, लेट मी ट्राई। सो मैंने यूजुअली बनाया तो नहीं है बट लेट मी सी, ऐसे। यस, और ये, यस, मेरे ख्याल से शाम तक तो आप हो जाएंगे इनके वजह से। अमेजिंग अमेजिंग, थैंक यू। इट्स सच अ ट्रीट टू वॉच इट लाइव। एंड वो जहां तैयार हो रहा है तब तक यहां पे दूसरा इन प्रोसेस है। दैट्स अमेजिंग, वही प्रिसिजन के साथ, उसमें बल प्रयोग ज्यादा है। जी जी, और प्रिसिजन भी रखना है साथ साथ। ये महाराज ने बड़े 3 घंटे में 700 लोगों को ऐसे पापड़ा खिलाया। क्या बात है, दैट्स अमेजिंग। कोई भी फूड होता है ना, जो वो बनाने का तरीका जितना सिंपलीफाई रखो इतना उसका टेस्ट बढ़िया आता है। ये होममेड फूड जैसा फूड है, ये अपना मदर टेस्ट है। अपना मदर टेस्ट में अब यू कैन नॉट कॉम्प्रोमाइज विथ योर मदर टेस्ट। तो उसमें घर में जिसे सिंपल तरीके से बनाते हो, इसी सिंपल तरीके से आप बनाओगे तो इसमें कोई टेस्ट में कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं होता। आप जितना इसको कॉम्प्लिकेटेड करोगे इतना टेस्ट डिटोरिएट होता जाता है। बहुत ही बढ़िया तरीके से बनाया और इन्होंने 3 घंटे में 700 लोगों को खिलाया। दैट्स सच अ माइलस्टोन। और हमारे गरम गरम फाफड़े हैं तैयार। इट इज़ सो सॉफ्ट दैट ऐसे टच से ही वो टूट जाता है, इतना सॉफ्ट है, इतना प्यारा है, मुंह में रखते ही मेल्ट हो जाता है। बहुत ही मज़ा आ गया ये बनाने में। सो इसके अलावा और भी वेराइटीज ऑफर करती है टी पोस्ट, आप उसके बारे में बताना चाहेंगे हमारे ऑडियंस? हमारे यहाँ गुजराती सेक्स में थेपला भी अवेलेबल है, फिर ये गाठिया तो आपने देख लिया, हांडवा अवेलेबल है, ढोकला अवेलेबल है, मुठिया ढोकला अवेलेबल है, फिर बाद में बच्चों के लिए सैंडविच बैंडविच सब कुछ अवेलेबल है। सो मेनी वेराइटीज़ आर ओवर हियर, लेकिन ये गुजराती फूड सब ऐसा फूड है कि जो लोगों को पसंद आता है और हम यहाँ पे फ्रेश बनाते हैं। एज फार एज थेपलाज आर कंसर्न, थेपला हमारा सेंट्रल किचन में बनता है और हर रोज़ का हमारा प्रोडक्शन है 200 किलो थेपला बनता है हमारे यहाँ और सब आउटलेट में सप्लाई होता है। और 30 लेडीज़ बनाती है, हैंडमेड थेपला है, 30 लेडीज़ बनाती है हर रोज़ का हर रोज़, वो सब सेंटर में पहुँचाते हैं और सब सेंटर में फ्रेश थेपला मिलता है। तो एवरीडे सप्लाई है हमारा वहाँ से। ये राजकोट में बनता है और राजकोट से पूरे इंडिया में मेरे 4 स्टेट में जहाँ जहाँ पे ये से स्टोर है वहाँ पे ये सप्लाई होते हैं। हमारा थेपला एटला फेमस है कि लोको इंटरनेशनली खूब ज थेपला हमारे त्यां से लई जाए छे अने त्यां प्रिजर्व करीने राखे पण छे। अने गुजराती थेपला वगैरह अधूरो छे, अमारो गुजराती कोईपण जगह जाए तो एना बेगमांथी थेपला तो निकले ज। अने अमे हसता हसता एवुं पण कहीए छे कि अहींथी जाती कोईपण अमेरिका जाती के कोईपण विदेश जाती फ्लाइट ने तमे स्कैन करो तो 200 किलो थेपला वगैरह अमारी फ्लाइट न जाए। એટલે થેપલા અમારા ભી બધે જાય છે ને થેપલા વગર ગુજરાતી અધૂરો છે। દેટ્સ ટ્રુ, મતલબ કિસી કો ભી જાના હો બહાર તો બિના સોચે સમજે જા સકતે ક્યુંકિ ગુજરાતી ફૂડ વહાં પે ભી અવેલેબલ હો જાયેગા। ઓલ થેન્ક્સ ટુ ટી પોસ્ટ ધ દેસી કેફે। થેન્ક યુ સો મચ, આઈએ પ્લીઝ। શો જિસકે બારે મે આપકો બતા રહા થા હમારી દૂસરી વેરાઇટીઝ, યે હે મુઠિયા થેપલા ઢોકલા ઓર યે ગાઠિયા કા પેકિંગ જો લોગ ઘર પે લેકે જાતે હે ઇસી તરહ સે હમને યે પેકિંગ કો એસે બનાયા હે કિ જો इंटरनेशनल फूड जैसे मिलता है इसी तरह से इसका पैकिंग बनाया है। ये बुठिया ढोकला, ये इसके ये ढोकला के साथ में हमारा जो स्पेशली जो बनाया गया है वो गार्लिक पेस्ट है। गार्लिक पेस्ट के साथ मिर्ची, गार्लिक पेस्ट वो सब मिला के, इसमें शक्कर नहीं है। क्या बात, ये पर्टिकुलर थिंग में ऐसा चीज़ है कि जो जिसमें शक्कर नहीं है और ये इससे बनाया चटनी है, पीपल लव इट वेरी मच। सिर्फ स्पाइसी, हाँ। और थेपला के साथ हमारे यहाँ जो पैटर्न है वो स्वीट आचार है, हम गुड कैरी जो हमारे पैकिंग में हम पैक करते हैं और इसके साथ में ये सब होता है। इट्स अमेजिंग गुड कैरी, पीपल लव दिस गुड कैरी। ओके, और ये आपकी एक्सक्लूसिव आइटम है, ये कहीं और नहीं बनाई हुई है, हम भी पैक करवाते हैं। दैट्स अमेजिंग। और ये है खीचू जो गुजराती लेडीज को बहुत पसंद होती है। हाँ, सभी को पसंद होता है। इनफैक्ट इतनी बढ़िया खुशबू आ रही है कि बस आई कांट वेट टू ट्राई दीज ऑन। आप कुछ भी ले सकते हैं इसके साथ में। सो आई विल हैव अ मुठिया सो विद द लहसुन की चटनी जो कि स्पाइसी है। लेट्स सी हाउ इट टेस्ट्स।
क्या बात है, मजा आ गया। प्रॉपर स्पाइसी, प्रॉपर तड़कीला, एकदम मजा आ गया। किसी का भी ब्रेकफास्ट सुधर जाएगा अगर ये खाएंगे तो। ये भी सब वैरायटी ऐसी है कि पीपल लव दिस ब्रेकफास्ट। दैट्स ट्रू, दैट्स अमेजिंग। ये दिन में कोई भी समय आप खा सकते हो, ऐसा नहीं है कि सुबह ही खाना है, दोपहर खाना है, एनी टाइम यू कैन ईट ऑल दिस। दैट्स द स्पेशलिटी अबाउट गुजराती फूड, यू कैन हैव इट एनी टाइम एंड एनीवेयर। हमारे यहां रात को 2 बजे तक लोग ये सब खाते हैं। क्या बात है, हमारा ये स्टोर है वो रात को लेट तक खुला रहता है और रात को भी ये लोग खाते हैं। And this store is made for specifically evening time purpose, gossiping time. Yeah, this is evening hangout. Gujarati लोगों की एक habit होती है रात को drive करने, short drive उसकी need है। क्योंकि यहाँ पे first liquor चाहिए। जैसे दो state में जो liquor अलग होता है, हमारे यहाँ first liquor चाहिए। तो चाय एक ऐसा liquor के उसके साथ में आप कुछ भी gossip करना है तो चाय एक media है। तो people come over here with the family and they do gossip over here with friends and everyone. तो यहाँ आके बैठते हैं, बातें करते हैं और 2-2 घंटा यहाँ पे समय देते हैं। चाय ऊपर चर्चा, चाय पे चर्चा, राइट। क्या बात है, मजा आ गया बहुत ही। सो टी पोस्ट की स्पेशलिटी है जो कि नाम में ही है चाय, और बहुत ही ज्यादा सुना है आपकी चाय के बारे में, आप व्यूअर्स को बताना चाहेंगे? हम चाय से ही जाने जाते हैं और हम यहाँ पे 17 प्रकार की अलग अलग ठंडी गर्म अलग अलग चाय बनाते हैं। तो मैं आपको चाय बनाने में ही लेके जाता हूँ, आप बनाएंगे खुद चाय अपने। ओह माय गॉड, आई एम सो एक्साइटेड। आइए हमारे गुजरात की चाय। वाओ, स्मेल्स अमेजिंग। आज है हमारी अलग अलग प्रकार की चाय। आ ब्लैक टी छे, आ डिटॉक्स छे, जे अलग अलग हर्ब्स मिक्स करीने बनावेली चाय छे। दिस इज आइस टी, जे हमें एक्चुअल चाय वापरीने आइस टी बनावीए छे। अने आ बधी मिल्क टी छे, जे डिफरेंट डिफरेंट फ्लेवर्स नी चाय छे। आमा जिंजर फुदीना छे, सिनामोन टी छे, इवन सेफ्रन एंड इलायची मिक्स छे, आवी अलग क्लाव टी छे, अलग अलग प्रकारनी चाय छे। અને આ બધી ચા અમારી કુલ્લડમાં અમે સર્વ કરીએ છીએ, તો એક મીઠીની ખુશ્બુ પણ આપની સાથે આવે છે, અને પીપલ યા ગુજરાતની ખુશ્બુ ઇસકે સાથમાં જોડી ગઈ છે। સો કોન સી વાલી ટ્રાય કરને જૈસી હૈ, મુજે લગતા હૈ કે યે ધૂપ હૈ તો યુ શુડ ટ્રાય ધીસ આઈસ ટી। આઈસ ટી યા, ગરમી કે મોસમ મે આઈસ ટી ઇઝ વેરી ગુડ। મઝા આ ગયા वेस्टर्न टच के साथ, ये जो ट्रेडिशनल कुल्लड़ है मजा ही आ गया। किसी ने सोचा नहीं था कभी कि आइस टी भी इसमें सर्व की जा सकती है। हमारे यहाँ चाय के बाद चाय ही पीते हैं लोग, क्योंकि दिस इज द फर्स्ट लिकर फॉर गुजराती पीपल। हमारे वी आर द ड्राई एरिया है, तो चाय इज द फर्स्ट लिकर फॉर अस। दैट्स ट्रू, दैट्स ट्रू। सो दिस इज द वन एंड ओनली टी पोस्ट, द देसी कैफे। चीयर्स। મળાવો તમારા પરિવારને અમારા પરિવાર સાથે। વિદ્યા ફૂડ્સ લાવ્યું છે એજ આપણા દેશનો સ્વાદ તમારી રસોઈમાં, એજ આપની પસંદના મસાલા અને સ્વાદથી ભરપૂર ચટણીઓ જે આપની રસોઈમાં ચાર ચાંદ લગાવી દે। ઘણી બધી વેરાયટીઝ અને ઘણી બધી ફ્લેવર્સ। વિદ્યા ફૂડ્સ, આપનો નવો મિત્ર રસોઈમાં, હવે આપના નજીકના ગ્રોસરી સ્ટોર્સમાં ઉપલબ્ધ। सच में इंडिया का सबसे बड़ा रेस्टोरेंट ब्रांड ऑनेस्ट अब इटोबिको में। वैसे तो हमारे सारे मेन्यू आइटम्स बहुत अच्छे हैं, पर कुछ स्पेशल डिशेस भी है, तो आइए फिर। ऑनेस्ट ना वर्ल्ड फेमस भाजी पाव ने पुलाव मले, એટલે બધું મળ્યું ભાઈ। कटप्पा ने बाहुबली को क्यों मारा, जानने के लिए आइए ऑनेस्ट के एटोबिको लोकेशन पे, जहां पर कटप्पा और बाहुबली दोनों हाजिर है। अहमदाबादी स्टाइल भाकरी पिज्जा अने मुंबई स्टाइल वड़ा पाव, आओ तो बची ऑनेस्ट ना एटोबिको लोकेशन पर। एक दबंग मुंबई में और दूसरा दबंग ऑनेस्ट के इटोबिको लोकेशन पे, यानी कि दबंग डोसा, और वो भी फरेरो रोशर के साथ। पिज्जा, भाजी पाव, डोसा नी साथे चाइनीज पण मळे छे ऑनेस्ट ना इटोबिको लोकेशन पर। तो फिर आइए इस ब्यूटीफुल लोकेशन पर ऑनेस्ट इटोबिको, या फिर ऑर्डर कीजिए ऑनलाइन honestrestaurant.ca पर। Why Pizza Depot's pizza is so delicious and tasty? Is it because of their sauce or their ingredients?
or maybe because of their process. Varieties of pizza options, great menu selection, and over 35 locations. To find out, order it online at pizzadepot.ca or call us at 310-9711.